हेलो एवरीवन, वेलकम टू एसएससी इनसाइट। तो फाइनली एसएससी सीईटी 2018 का रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है। तो देखिए ये रहा आपका राइट अप, ठीक है। तो ये जो लास्ट एग्जाम हुआ था एसएससी सीईटी 2018 का जो टाइपिंग टेस्ट हुआ था वो हुआ था 26 नवंबर 2020 को, ठीक है। तो उसके बाद ये है टाइपिंग टेस्ट में जिन्होंने भी पास किया है उनका नाम इस लिस्ट पे होगा एंड उनका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो अब रीजनल ऑफिस में शेड्यूल्ड होगा, ठीक है। तो यहाँ से आप कट ऑफ परसेंटेज देख सकते हो। यहाँ पे टोटल 3 तरह का लिस्ट निकलता है। तो ये रहा कट ऑफ परसेंटेज, ओके। यहाँ पे 5th पॉइंट पे देख सकते हो कि जो भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का शेड्यूल है वो बहुत जल्दी रिस्पेक्टिव रीजनल ऑफिस में आ जाएगा, ठीक है। एंड इसके बाद देखिए 7th नंबर पॉइंट पे आपका जो भी एरर परसेंटेज है, मतलब जो भी आपका मार्क्स स्टेटमेंट है वो 15 जून को आएगा एंड वो 15 जून से 30 जून मतलब टोटल 15 डेज वो एक्टिव रहेगा। आप अपना रजिस्ट्रेशन आईडी एंड पासवर्ड देके वो चेक कर सकते हो एंड वो डाउनलोड भी कर सकते हो, ठीक है। एंड आपको रिजल्ट देखना होगा, ऐसे रिजल्ट सेक्शन में जाके आप देखना, सीईटी पे क्लिक करना होगा एंड उसके बाद देखिए ये तीनों जो लिस्ट है, फर्स्ट जो लिस्ट होता है वो होता है डीओ इन डिपार्टमेंट्स अदर देन कैग एंड सेकंड जो लिस्ट होता है वो डीओ इन कैग होता है एंड जो थर्ड वन होता है जो सिर्फ लोअर डिविजन क्लर्क और जेएसए का जो पोस्ट होता है उसके लिए, ठीक है। तो ये जो तीनों का लिस्ट है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए मैं ये लिस्ट ट्री पे क्लिक कर रही हूँ। यहाँ पे कंट्रोल F दबा के आप अपना नाम यहाँ पे सर्च कर सकते हो, ठीक है। अगर आपका नाम यहाँ पे होगा तो वो निकल के आ जाएगा, ठीक है। ऐसे लिस्ट ट्री है, उसके साथ साथ लिस्ट 1 लिस्ट 2 भी है, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ऑलरेडी मैंने टेलीग्राम चैनल पे लिंक भेज दिए है। तो जिन्होंने भी अब फाइनल रिजल्ट पे उनका नाम आ चुका है तो उनको बहुत बहुत कंग्रेचुलेशन। अब सिर्फ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का ही देरी है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाए तो उसके बाद अल्टीमेटली रिजल्ट आ ही जाएगा, ठीक है। सो दैट्स ऑल, थैंक यू।